Today I am going to tell about diphtheria and whooping cough disease found in man after biochemist. डिप्थीरिया जिसे रोडी रोग कहते हैं, इसमें ग्रसनी की कोशिकाओं में एक प्रकार के जीवाणु जिसे कहते हैं कोर्निबैक्टीरियम डिप्थीरी, इस जीवाणु के संक्रमण से गले में झिल्लियां जैसी बन जाती है। इससे क्या होता है, श्वास क्रिया बाधित होती है अर्थात सांस लेने में कठिनाई उत्पन्न होती है। तो और इसका ट्रीटमेंट क्या, इसके टीके आते हैं, टीके लगवाने पर प्रायः यह रोग ठीक हो जाता है। दूसरा जो रोग है काली या कुकुर खांसी, जिसे whooping cough अथवा पर्ट्यूसिस के नाम से जाना जाता है। यह भी एक प्रकार के जीवाणु के द्वारा होता है जो ग्रसनी में यह जीवाणु संक्रमित होते हैं। एक जो जीवाणु है, जीवाणु का नाम है बारडेला पर्ट्यूसिस। बारडेला पर्ट्यूसिस इस जीवाणु के द्वारा ही जो है एक कुकुर खांसी या whooping cough होता है। इसमें क्या होता है, गले में जो श्लेष्म होता है, गीलापन होता है, उसकी गति रुक जाती है, जिससे गले में खुश्की सी आती है, सूखा सा लगने लगता है और खांसी आने लगती है, सांस लेने में कठिनाई होती है। और इसके लिए एक टीका, संयुक्त टीका लगाया जाता है जिसे DPT, D से डिप्थीरिया, P से पर्ट्यूसिस और T से टिटेनस, तीन रोगों के का एक ही संयुक्त टीका होता है जिसे DPT के नाम से जाना जाता है। इस टीके यह टीका जो है इस रोग के लिए जो है उपचार के लिए लगाया जाता है। इस प्रकार आज के वीडियो में हम दो रोग का अध्ययन किए। एक रोहड़ी रोग जिसे डिप्थीरिया कहते हैं, दूसरा काले या कुकुर खांसी जिसे whooping cough के नाम से जाना जाता है।